वेलकम टू इन्फिनिटी गैजेट्स मुंबई। ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ट है ये 35,000 विथ मॉनिटर के साथ में कंप्लीट पीसी बिल्ट है। तो राजन भाई, इसमें हम लोगों ने कौन कौन सा कंपोनेंट्स यूज किया है? सुमित भाई, हम लोग ने इसमें प्रोसेसर यूज किया Ryzen 5 5500। जो हम लोग ने इसमें मदरबोर्ड यूज किया Asus A520M के मदरबोर्ड यूज। जो हम लोग ने इसमें रैम यूज किया HyperX का 16 GB रैम यूज किया 3200 मेगाहर्ट्ज का। जो हम लोग ने इसमें SSD यूज किया Crucial P3 Gen 4 SSD यूज किया 512 GB का। जो हम लोग ने इसमें ग्राफिक कार्ड यूज किया RX 580 8 GB का ग्राफिक कार्ड यूज किया। जो हम लोग ने इसमें पावर सप्लाई यूज किया 650 और सर्कल का 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई यूज किया। जो हम लोग ने इसमें कैबिनेट यूज किया एंटी स्पोर्ट का 4 फैन ARGB के साथ में कैबिनेट यूज किया। जो हम लोग ने इसमें मॉनिटर यूज किया है 24 इंच 100 हर्ट्ज AOC का मॉनिटर यूज किया है। पूरे पीसी बिल्ड के कॉस्ट है 35,000। उसके साथ कीबोर्ड माउस और बैक बड़ा बिग साइज का माउस पैड फ्री है। आपको भी इसी तरह की कंप्लीट पीसी बिल्ड कराना तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इन्फिनिटी गैजेट्स मुंबई, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कांटेक्ट डिटेल्स मिल जाएंगे।